अस्सलाम वालेकुम एवरीवन फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ओनली फॉर यू। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपको वेदर अपडेट करना चाह रहा हूँ। जैसे कि आप सामने देखते चलें, अभी भी स्नोफॉल जो है मरी के अंदर पड़ी हुई है, लेकिन ये न्यू स्पेल मेरे ख्याल से कोई क्रिएट हो रहा है स्नोफॉल का। आप सामने वेदर देखें, ऐसे ही फील हो रहा है कि फिर से कोई न्यू स्नोफॉल मरी के अंदर आने वाली है। ऐसे मौसम ख़राब हुआ है, ये रात का मौसम ख़राब है। देखते हैं क्या होता है। चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो में अच्छे से टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।